सर्दी और खांसी ये सबसे ज़्यादा फैलने वाला चीज़ होता है और वर्तमान में खांसी सबसे ज़्यादा फैलने वाला लक्षण है। यह कोविड-19 संक्रमण के सामान्य लक्षणों में से एक है। तो चलिए जानते हैं क्या है वो 5 घरेलू नुस्खे जिससे आप आसानी से सर्दी और खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो सबसे पहला है शहद। शहद खांसी के इलाज के लिए सबसे पुराने घरेलू उपचारों में से एक है। यह आपके गले को शांत करने और जलन को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा है हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन होता है। यह एक ऐसा यौगिक है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होता है। यह ड्राई खांसी और जुकाम के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसके अलावा है अदरक। अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होता है। यह इम्यून सिस्टम को बढ़ावा देने और दर्द की परेशानी से राहत दिलाने में भी आपकी काफ़ी मदद करता है। अदरक का इस्तेमाल ज़्यादातर लोगों के घर में चाय में किया जाता है। इसके अलावा है पुदीना। पुदीना में मेंथॉल होता है जो गले में तंत्रिका अंत को सुन्न करने में मदद करता है जो खांसी से चिढ़ जाते हैं। इससे दर्द से राहत मिल सकती है और खांसी की इच्छा कम हो जाती है। पुदीना कंजेशन को कम करने में भी मदद करता है। साथ ही यह एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुणों से भरपूर होता है। पुदीना लेने के कई तरीके हैं। इसके अलावा है नमक के पानी के गरारे। यह गले के खराश और खांसी के इलाज के लिए सबसे प्रभावी घरेलू उपचारों में से एक है। यह गले की सूजन और खांसी के दंश को कम करता है। 1 कप गर्म पानी में आधा चम्मच नमक घुलाकर हिलाएं। गरारे करने के लिए उपयोग करने से पहले इसे थोड़ा ठंडा होने दें, फिर इससे गरारा करें। आप दिन में 2 बार ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ अन्य उपाय भी है, जैसे आपको नियमित रूप से प्राणायाम करना है, फिर शुद्ध घी की कुछ बूंदें अपने नाक में डालनी है सुबह शाम, रीढ़ की हड्डी पर किसी पोषक तेल जैसे बला या महानारायण तेल की मालिश करना है। तो ये था 5 ऐसे तरीके जिससे आप आसानी से घर बैठे सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे इस चैनल के साथ। धन्यवाद।